रोम रोम भाइयों। ब्रेकिंग न्यूज, लगातार खांसी वाले चोर का आतंक बढ़ रहा है। कहा जाता है ये चोर हवा की तरह आता है, सामान चोरी करके ले जाता है। क्या पता जिस टीवी में आप न्यूज देख रहे हैं वो टीवी गायब करके ले जाए, तो आप लोग भी हो जाए साउथ में।